क्या तो आपने हेलो कभी गाइस, सोचा है वीडियो कि पूरा दुनिया में देखना। कुछ आप आज जानवर देखेंगे ऐसे भी दुनिया हैं के कुछ जिन्हें ऐसे मूर्ख पक्षी कहना जो ही अपने बेहतर आप को ही होगा। मार और सकते लास्ट हैं। वाले की हरकत देखकर तो आपके सच में होश उड़ जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं ककापो। ये दुनिया का एक इस ऐसा तोते को देख फ्लाइटलेस सकते हो, पैरट है इसको जिन्हें पंख ऊपर तो वाले ने दिया है तो लेकिन पंख उड़ नहीं दिया, सकता लेकिन है। उड़ने के लिए नहीं बल्कि जमीन पर चलने के लिए, और इन्हें अपने मौत का कोई अंदाजा भी नहीं होता। नेक्स्ट कोआला। अब इन वीडियो भाई अच्छा है साहब तो का लाइक दिमाग इतना सब्सक्राइब शेयर छोटा और जरूर कर चिकना देना। होता है कि इन्हें अपना खाना पचाने में भी दिक्कत होती है। इसको देख और ये सकते ऐसा हो, वैसा खाना दुनिया का नहीं ऐसा बल्कि छोटा सा यूकेलिप्टस की पक्षी है जो पत्तियां अपने खाता है खाने जिनमें पचाने जहर में भी होता है। इसको नेक्स्ट कष्ट स्लोथ, होता है। जिसे दुनिया का सबसे सुस्त जानवर कहा जाता है, क्योंकि कभी कभी ये अपने ही बाजू को पेड़ की टहनी समझकर पकड़ लेते हैं और नीचे गिरकर